हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर DRX केयर चैनल। आज हम स्कॉप डी के बारे में देखेंगे। ये स्कॉप डी है, ये अल्केम कंपनी का प्रोडक्शन है। अल्केम के बहुत सारे स्टैंडर्ड प्रोडक्शन है, जैसे कि पेंटाप्रोजोल। इसके जो यूजेस है, ये ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई सिरप एंड इट रिलीव्स एलर्जिक सिम्टम्स सच एज स्नीजिंग, रनी रोज, वाटर आइज एंड थ्रोट इरिटेशन. इट आल्सो प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम कंजेशन और स्टफिंगनेस इन नोज. इसमें जो कंटेंट है वो डेक्स्ट्रोमिथॉर्फैन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड फिनिलेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड मैलेट सिरप. कॉमन साइड इफेक्ट्स आर नोशिया, अपसेट स्टमक, रैशेस एंड डिजीनेस. कलर में ये सनसेट येलो है और डोसेज फॉर्म एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन.